हेलो गाइस, टाटा मोटर्स में आपका हार्दिक स्वागत है। आज आपके लिए एक और वीडियो लेके आ गया हूँ गियर के सिलसिले में। ये है लेलन 12 टायरा गाड़ी है। इसका हम गियर ओपनिंग करने वाले हैं। इसके अंदर काउंटर की आवाज़ आ रही है गियर शॉप में। नाइट का गाड़ी अपने पास खड़ा था, मेरे लड़के लोग गियर उतार के लेके आए हुए और इसको अभी छुट्टा करने की तैयारी करते हैं। देखते हैं क्या निकलता है, किस चीज़ का आवाज़ आ रहा है। जैसे गोर मारने की आवाज़ है, गोर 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 करके। देखते हैं, अभी खोलते हैं क्या निकलता है। अब आगे देख सकते हो, ये टोपा निकल चुका है। और ये बेरिंग आपको दिखाता हूँ, ये काउंटर की बेरिंग है और ये सब छुट्टा हो गया हुआ है। बेरिंग छर्रे सब छोटे छोटे टुकड़े हो चुके हैं और बेरिंग ख़राब है और साइड का वो पित्तल वाला पेड़ ख़राब है और इसको छुट्टा करके बाहर निकालते हैं।
के तैयार हो चुका है। और इसके बाद अभी बेरिंग सब डाल चुके हैं, जो बेरिंग टूट गया था। नाइट का ज़्यादा समय काम करते हुए निकल गया हुआ है। ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो लाइक करो, शेयर करो और कमेंट करते रहो। इसके बारे में आपको वीडियो बनाते रहेंगे हम। आपकी ख्वाहिश थी ना, ये जेटक का गियर कभी कभार खुलता है। लेलन 12 टायरा का भी इस बार बनाया हुआ है। ऐसे ही वीडियो आपके लिए लाता रहूं। लाइक करो, शेयर करो और सब्सक्राइब करो। थैंक यू, बाय। अगली वीडियो में मिलते हैं।